नमस्कार दोस्तों, पावर इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस एम्पलीफायर में एक चैनल में साउंड क्लियर नहीं आ रहा है, तो आज वही देखने वाले हैं कि इसमें क्या हुआ है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका साउंड सुना देता हूँ। Bluetooth mode. Here. आप लोग सुन सकते हैं, इसमें एक भी साउंड नहीं आ रहा है, बहुत कम आ रहा है इसमें साउंड। और इसमें देखिएगा, तो आज यही देखने वाले हैं कि इसमें हुआ क्या है और साउंड क्यों नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं इसको ठीक करके दिखाता हूँ। दोस्तों, इस चैनल में क्लियर आवाज़ नहीं आ रहा है, इसमें क्लियर आ रहा है। तो देखेंगे क्या हुआ है इसमें। मैं दिखा देता हूँ जूम करके कि इसमें कुछ फॉल्ट है क्या। तो ये ट्रांजिस्टर सब भी सही है, बिल्कुल सही है, इसमें कुछ फॉल्ट नहीं नज़र आया। तो अब इसको खोल के देखते हैं। इधर भी कोई फॉल्ट नहीं दिख रहा है। तो हम अपना मल्टीमीटर लेंगे और इसको फ्रीक्वेंसी आउटपुट पर सेट करेंगे। और इसका इनपुट चेक करेंगे। तो ब्लैक वाला प्रोब को ग्राउंड में लगाएंगे और इस कार्ड का इनपुट में इसको लगाएंगे। तो इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। इसका वॉल्यूम फुल कर देते हैं। नहीं आ रहा है कोई फ्रीक्वेंसी। तो आप लोग देख सकते हैं इसमें फ्रीक्वेंसी आसानी से जा रहा है। तो ये इनपुट वाला तार है, तो इसको सोल्डिंग करके यहाँ लगाएंगे। यहाँ पर इस ब्लू तार में सोल्डिंग कर देते हैं। अब चालू करके देखते हैं। Bluetooth mode. तो आप लोग देख सकते हैं
इसमें साउंड आ गया है। तो चलिए दोनों स्पीकर चला के दिखा देते हैं आप लोग को। तो चलिए अब एम्पलीफायर ऑन करते हैं। Bluetooth mode. आ गया। Paired. तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए, और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।